पिताजी, ये देखो मैंने नया कपड़ा लिया। ऐसा कपड़ा लिया जाता है? जाओ, मैंने जो ले दिया है वो वाला पहनो। पिताजी, हाँ, ये ठीक लग रहा है। पिताजी ये बड़ा नहीं लग रहा है। बड़ा? कहाँ बड़ा लग रहा है? 5 साल पहने का कपड़ा छोटा हो जाएगा। पापा, अरे मेरा बेटा तो बिल्कुल हीरो लग रहा है। पापा, दिस इज नॉट माई टाइप। मुझे ऐसा कपड़ा पसंद नहीं है। अबे तो तुझे कौन से कपड़े पसंद है? 1 मिनट। पापा, दिस इज माई फैशन। 2024 में ऐसा तो 2050 में कैसा होगा?